इस गलतफहमी में मत रहिएगा कि यह नज्म किसी औरत की खूबसूरती पर लिखी गई थी या किसी की तारीफ में लिखी गई थी। दरअसल ये उर्दू शायरी के उन चुनिंदा और बेशकीमत नज्मों में से है जिसमें औरत को सजावटी गुड़िया नहीं, एक जिंदा हकीकत, एक बावकार शख्सियत समझा गया है। ये नज्म सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास लिखी गई थी। ये वो दौर था जब दुनिया का हर शायर, कवि, पोएट सिर्फ एक नुक्ता नजर से लिख रहा था कि ये वॉर का समय है, ये जंग का समय है, इस वक्त इश्क, मोहब्बत और औरत की बात करना बेमानी है। फैज ने भी लिख दिया था, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। लेकिन कैफी आजमी का नजरिया कुछ और था। वो औरत को इतना छोटा नहीं समझते थे कि दुनियावी मसाइल से लड़ने के लिए उसे पीछे छोड़ना जरूरी हो। वो औरत को डिस्ट्रैक्शन नहीं मानते थे, वो औरत को कमजोरी नहीं मानते थे, बल्कि उसे ताकत मानते थे। सुनिए क्या लिखा था कैफी ने उस नज्म में, जिसने 21 साल की उस लड़की पर और हिंदुस्तान की हर औरत पर जादू सा असर किया। उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। कल्बे माहौल में लर्जा शरारे जंग है आज, यानी वक्त के सीने में जंग की चिंगारियां भड़क रही हैं। हौसले वक्त के और जीस्त के यकरंग हैं आज, जिंदगी और वक्त दोनों के हौसले एक जैसे हो गए हैं। आबगीनों में तपा वलवलाए संग है आज, कांच के प्यालों में पत्थरों की उम्मीदें धड़क रही हैं, उमंगें धड़क रही हैं। हुस्न और इश्क हम आवाज और हम आहंग है आज, यानी आज हुस्न और इश्क एक दूसरे से आवाज मिला रहे हैं। जिसमें जलता हूं उसी आग में जलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। मैं तुझे पीछे छोड़ के जंग में नहीं जाऊंगा, अगर मुझे जंग भी लड़नी है तो तेरे साथ लड़नी है। तू मेरे बराबर की है, तेरा मेरा बराबरी का रिश्ता है, ऐसा क्यों हो कि मैं जंग लड़ूं और तू घर पे मेरा इंतजार करे, हम दोनों साथ लड़ेंगे। तू के बेजान खिलौनों से बहल जाती है, तपती सांसों की हरारत से पिघल जाती है, पांव जिस राह पे रखती है फिसल जाती है, बन के सीमा हर एक जर्फ में ढल जाती है। तो जिस बर्तन में तुझे रख दिया जाए तो उसी का रूप ले लेती है, पारी की तरह, मरकरी की तरह, सीमाप की तरह। तू के बेजान खिलौनों से बहल जाती है, तपती सांसों की हरारत से पिघल जाती है, पांव जिस राह पे रखती है फिसल जाती है, बन के सीमाब हर एक जर्फ में ढल जाती है। जीस्त के आहनी सांचे में भी ढलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। ये जो जिंदगी का लोहे का सांचा है ना, इसमें भी तुझे ढलना है। जीस्त के आहनी सांचे में भी ढलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। जिंदगी जहद में है, सब्र के काबू में नहीं, यानी जिंदगी लड़ने का नाम है, चुपचाप सब्र से बैठ जाने का नहीं। जिंदगी जहद में है, सब्र के काबू में नहीं, नब्जे हस्ती का लहू कांपते आंसू में नहीं, उड़ने खुलने में है निकहत खमे गेसू में नहीं, जन्नत एक और है जो मर्द के पहलू में नहीं, उसकी आजाद रविश पर भी मचलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। गोशे गोशे में सुलगती है चिता तेरे लिए, फर्ज का भेस बदलती है कजा तेरे लिए, तुझे दुनिया ने इस कदर मैनिपुलेट किया है कि फर्ज के नाम पर तुझे चिताओं में जला दिया। गोशे गोशे में सुलगती है चिता तेरे लिए, फर्ज का भेस बदलती है कजा तेरे लिए, कहर है तेरी हर एक नर्म अदा तेरे लिए, जहर ही जहर है दुनिया की हवा तेरे लिए, रुत बदल डाल अगर फूलना फलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। कद्र अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, अब तक इतिहास ने तेरी कीमत समझी ही नहीं है। कद्र अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, तुझ में शोले भी हैं बस अश्क फिशानी ही नहीं, तेरे अंदर आग भी है, अंगारे भी हैं, बस आंसू नहीं है तेरे अंदर। कद्र अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, तुझ में शोले भी हैं बस अश्क फिशानी ही नहीं, तू हकीकत भी है दिलचस्प कहानी ही नहीं, तेरी हस्ती भी है एक चीज जवानी ही नहीं, अपनी तारीख का उनवान बदलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे। तू फलातून और अरस्तू है, तू जोहरा परवीन, तू प्लूटो है, अरस्तू है, ग्रहों और नक्षत्रों की चमक है तुझमें। तू फलातून और अरस्तू है, तू जोहरा परवीन, तेरे कब्जे में है गर्दू, तेरी ठोकर में जमीन, तेरे कब्जे में आसमान है, तेरी ठोकर में जमीन है। तू फलातून और अरस्तू है, तू जोहरा परवीन, तेरे कब्जे में है गर्दू, तेरी ठोकर में जमीन, हाँ उठा जल्द उठा पाए मुकद्दर से जमीन, तूने मुकद्दर के पैरों पे जो सर रख दिया है ना, ये सर उठा। तू फलातून और अरस्तू है, तू जोहरा परवी, तेरे कब्जे में है गर्दू, तेरी ठोकर में जमी, हाँ उठा जल्द उठा पाए मुकद्दर से जबी, मैं भी रुकने का नहीं, वक्त भी रुकने का नहीं, लड़खड़ाएगी कहाँ तक कि संभलना है तुझे, उठ मेरी जान, मेरे साथ ही चलना है तुझे, जिसमें जलता हूँ उसी आग में जलना है तुझे।